2 महीने से परेशान था खांसी से, बहुत ज्यादा खांसी होती थी, लगातार खांसी होती रहती थी। किसी ने कहा गर्म पानी पीजिए, किसी ने कहा गरारे कर दीजिए। मैं सब कुछ किया, एलोपैथी की भी कोर्स पर 5 दिन का कंप्लीट किया। एंटीबायोटिक थी लेकिन मुझे खास आराम नहीं हुआ। फिर मेरे साधु साहब हैं, उन्होंने बताया कि मैडम है होम्योपैथी की, आप एक दफा उनसे मिल लीजिए। मैं उनसे मिलने के लिए आ गया। उन्होंने मेरे से सारी हिस्ट्री पूछी और कैसे कैसे खांसी है। तो तीसरा हफ्ता है ये मेरे, तीसरे हफ्ते पहले हफ्ते के अंदर 20% मुझे आराम हुआ, दूसरे हफ्ते में 80% हुआ, तीसरे हफ्ते में मैं ठीक हूँ, खांसी नहीं है। मैडम की दवाइयों में मुझे गले में भी काफी इम्प्रूवमेंट है, मेरे को सुनने में भी काफी इम्प्रूवमेंट है। तो बहुत शुक्रगुजार हूँ जो मैंने मुझे ठीक